सीने देखो, वाह, इससे तो किसी को घायल कर देगा। वाह वाह वाह, तू मारने दौड़ रहा है भाई। वाह वाह, बहुत खतरनाक बैल है, वेरी नाइस। वाह, और ये क्या है प्यारा सा, ये क्या खरगोश है, वाह, इसको खरीदेंगे। खरगोश, वाह वेरी नाइस। और क्या है, हाथी राजा, वाह वाह, हाथी राजा, चलो तुमको घर ले चलते हैं, तुम्हारे पीठ पे बैठ के सवारी करेंगे। वाह, और ये क्या भाई, ये क्या, ये तो गाड़ी है, कार, चलो हम इसको खरीदेंगे। कितने की गाड़ी है भाई ये? बहुत सुंदर गाड़ी है, देखते हैं गाड़ी चलती है कि नहीं। अगर ये गाड़ी दौड़ेगी तो इसको हम खरीद लेंगे। चल रहे चोट लग गई है। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। वाह, आ जाओ। और ये देखो पैरेड के डब्बे हैं, वाह। चलो स्कॉर्पियो में ट्रक को बांधते हैं और उसको बांध करके ले चलेंगे। बांधो भाई, बांधो। इसमें दोनों को एक में जोड़ दो। वाह, लोग देखो दोनों गाड़ियों को एक में जोड़ रहे हैं और जोड़ने के बाद स्कॉर्पियो इसको खींचेगी। वो बेच पाती है कि नहीं। वाह, जुड़ गई है। और इस पे किसको बैठाएं हम? इस पे हम बैल को बैठाते हैं। आजा बैल, आजा, आजा बैल, कहाँ कहाँ, ये है बैल, आजा आजा, तुमको बैठाएंगे बैठाएंगे इस पे। ये देखो, इधर इधर इधर, बैल को बैठा लिया है। अब हम इसको गाड़ी पर चलते हैं। चलो, ट्रक को हम इसमें बांध दिए हैं और अब ये स्कॉर्पियो ट्रक को खींचेगी। चलो चलते हैं। रास्ते में ये नहीं कार खड़ी है भाई। अब ये गाड़ी कैसे पार होगी? रास्ते में कार आ गई है। कार बगल करो भाई, बगल करो, बगल करो। रास्ते से कार बगल हो गई है। चलो, ये दूसरी कार कहाँ से आ गई है भाई? ये देखो, एक और कार आ गई है रास्ते में। वाह, और ये स्कॉर्पियो ने कार को टक्कर मार दिया है। वाह, चलो इसको हटाते हैं रास्ते में। अब देखो, हमने तीन गाड़ियों को जोड़ दिया है और तीनों गाड़ी एक दूसरे के साथ में